तुम्हें कुछ पता नहीं है, यानी तुम्हारा फर्स्ट टाइम है। क्या? सोफे पर करें या बेड पर चलें? तुम्हारा शोल्डर डिस्लोकेट हुआ है। ऐसी आवाजें मत निकालो जो सुनने में सबको अजीब लगे। मेरी बात समझ रही हो ना? अरे रुक जाओ, अभी तो मैंने स्टार्ट भी नहीं किया है। मैं भी रेडी नहीं हूँ। ये आवाज रेडी होने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर थोड़ा दर्द होगा, बाद में अच्छा लगेगा। You'll enjoy। अरे हिलो मत ना, करने में मुश्किल हो रही है यार, हिलो मत।